फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल शॉर्ट टाइम सीक्रेट हिंदी। फ्रेंड्स, मेरे आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कैसे आप अपने फटी एरियो को ठीक कर सकते हैं और उन्हें बना सकते हैं सॉफ्ट और मुलायम। पर स्टार्ट करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे किसी भी वीडियोस को आप मिस ना करें। फ्रेंड्स, एरियो की फटने का बहुत सारे रीजन होते हैं, जैसे ड्राई एयर, लैक ऑफ मॉइस्चर, इम्प्रॉपर फूड केयर और अनहेल्दी डाइट। इसीलिए आज मैं आपको घर पर सबसे इफेक्टिव रेमेडी बनाना दिखाऊंगी जो 2 से 3 दिन में ही आपके फटे एरियो को बिल्कुल ही ठीक करेगा। सो चलिए शुरू करते हैं इस क्रैक हिल ट्रीटमेंट को। सबसे पहले एक टब में हल्का गर्म पानी लीजिए। अब उसमें थोड़ा सा शैम्पू ऐड कीजिए और फिर इसमें 2 चम्मच सॉल्ट यानी कि नमक ऐड कीजिए। अब इस पानी को अच्छी तरह से मिलाकर अपने पैरों को 10 से 15 मिनट तक पानी में डुबो के रखें। इस तरह से पैरों को डुबो के रखने से पैरों के डेड सेल्स नरम हो जाते हैं, जिससे स्क्रब करने से डेड सेल्स आसानी से रिमूव होते हैं। 10 से 15 मिनट बाद अपने पैरों को एक मेटल फाइलर के मदद से अच्छी तरह से स्क्रब कर लीजिए और फिर एक ब्रश की मदद से पैरों को अच्छी तरह से क्लीन कर लीजिए, जिससे डेड सेल्स पूरी तरह से निकल जाए। अब हमें बनाना है स्क्रब। स्क्रब बनाने के लिए एक बोल में 1 चम्मच चीनी और 2 चम्मच कोकोनट ऑयल और 1 चम्मच शहद मिलाकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अब इस स्क्रब से अपने पैरों को 5 मिनट तक स्क्रब कीजिए। पाँच मिनट अच्छे से स्क्रब करने के बाद अपने पैरों को पानी से धोकर पोंछ लीजिए। अब हमें बनाना है फुट मॉइस्चराइजर। फुट मॉइस्चराइजर बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल लीजिए और फिर इसमें 1 चम्मच कोकोनट ऑयल, 2 चम्मच वैसलीन पेट्रोलियम जेली और 2 विटामिन ई कैप्सूल ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब इस मिक्सचर को एक क्लीन एयरटाइट कंटेनर में स्टोर कर लीजिए। अब इस फुट मॉइस्चराइजर से अपने पैरों को अच्छी तरह से मसाज कीजिए और मसाज करके एक सॉक्स पहन लीजिए और इसे ओवरनाइट के लिए इस तरह से छोड़ दीजिए। अच्छे रिजल्ट्स पाने के लिए आप इस ट्रीटमेंट को वीक में 3 टाइम्स जरूर अप्लाई कीजिए। फर्स्ट 3 टाइम्स इसे अप्लाई करने से आपके फटे हुए पैर बन जाएगा सॉफ्ट, मुलायम और हेल्दी। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का रेमेडी। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक जरूर कीजिए और इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और मेरे और भी अच्छे अच्छे वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब बटन के सामने जो बेल आइकॉन है उसे क्लिक करके नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। इससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा मैं जब भी कोई नया वीडियोस को अपलोड करूंगी। तो अभी के लिए बाय बाय।